दोस्तों यदि आप अपने मोबाइल में इस तरीके से टॉप रिंगटोन अपने फ़ोन में लगाना चाहते हैं, रोमांटिक, लव, सैड, एलोन या इस तरीके से स्पेशल रिंगटोन अपने फ़ोन में लगाना चाहते हैं तो बस इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लो। बिल्कुल फ्री में आप रिंगटोन अपने मोबाइल में हर पल बदल सकते हैं। तो दोस्तों उसके लिए आपको करना क्या होगा, उसके लिए सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दें, यहाँ पर लाइक वाले बटन पर क्लिक करके यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, घंटी को दबा के ऑल प्रेस कर दें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और यहाँ पे आपको कमेंट करना है कि आप किस तरीके का रिंगटोन पसंद करें। जैसे मैं यहाँ पे रोमांटिक रिंगटोन पसंद करता हूँ तो मैं यहाँ पर रोमांटिक रिंगटोन लिखकर सेंड कर दूंगा। आपको जो भी रिंगटोन पसंद आता है आप मुझे जरूर बताइएगा। उसके बाद दोस्तों इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउजर ओपन करना है और यहाँ पे सर्च करना है एक वेबसाइट का नाम टेक्नो राशि रिंगटोन। यहाँ देखिए टेक्नो राशि रिंगटोन, जैसे आप लिख कर सर्च करोगे तो यहाँ पे आपको एक लिंक नजर आएगा, खुद के नाम वाले डीजे रिंगटोन कैसे बनाएं, हाउ टू मेक योर नेम रिंगटोन, इस तरीके से लिंक मिलेगा। तो इस लिंक पे क्लिक करोगे जब आप, तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा इसके अंदर, उसको डाउनलोड करके आप हर प्रकार का रिंगटोन लगा सकते हैं। साथ ही साथ आप अपने नाम का भी रिंगटोन इस लिंक के माध्यम से क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों कुल मिला के आप जाइए क्रोम ब्राउजर में टेक्नो राशि रिंगटोन सर्च करिए और इस लिंक पे क्लिक करके फ़ोन में सेट कर लीजिएगा। धन्यवाद।